ये मौसम बदलते ही खांसी, जुकाम, सर्दी के पेशेंट्स की भीड़ लग जाती है। सर, इसके लिए अमेज लाइफ कंपनी का तुलसी करक्यूमिन पंच तुलसी ड्रॉप्स है ना। ये हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, सर्दी, जुकाम, खांसी एवं अनेकों रोगों से लड़ने में लाभकारी है। सर, फिर से जुकाम? इसके लिए हमें चाहिए अमेज लाइफ तुलसी करक्यूमिन पंच तुलसी ड्रॉप्स। अमेज लाइफ कंपनी का तुलसी करक्यूमिन पंच तुलसी ड्रॉप्स। ये बना है श्याम तुलसी, राम तुलसी, श्वेत तुलसी, वन तुलसी, नींबू तुलसी और क्यूमिन एक्सट्रैक्ट से, जो है एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटीबायोटिक, एंटी फ्लू, एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटी डिसीज गुणों से भरपूर। ये फ्लू, स्वाइन फ्लू, डेंगू, बुखार, जुकाम, सर्दी एवं अनेकों रोगों में लाभकारी है। ये हमारा इम्यूनो सिस्टम स्ट्रॉन्ग, एंटीऑक्सीडेंट और माइक्रोबेल्स पावर को सपोर्ट, डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है और वायरल इन्फेक्शन से लड़ता है। साथ में क्यूमिन एक्सट्रैक्ट्स एंटी कैंसरियस, एंटी ट्यूमर की तरह काम कर कैंसर सेल्स को नष्ट करता है। इसमें एंटी ट्यूमर प्रॉपर्टीज हैं और ये घाव को कैंसर सेल्स में तब्दील होने से रोकता है और कैंसर के ट्रीटमेंट के दुष्प्रभाव से भी हमें बचाता है। नियमित इस्तेमाल के लिए इसे 1 बूंद 1 गिलास पानी में या 2 बूंद 1 लीटर पानी में मिलाकर सेवन करें।